तुम्हें ये नहीं करना चाहिए था। ये नियमों के खिलाफ है। अगर तुम्हें पकड़ लिया तो क्या पकड़ने दो? वो तुम्हें पिंजरे में बंद कर देंगे। मैंने कहा था ना। हाँ, किया था। फिर क्यों किरिको? किरिको! क्यों भाग रहे हो तुम यहाँ से? यहाँ नहीं रहना मुझे। तुम नियम जानती हो। वो तुम्हारे सीने में तुम्हारा दिल चीर देगा।